सो वेलकम एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका एमके एंटरप्राइजेज एमके कंप्यूटर स्टोर में। आज एक और पीसी बिल्ड लेके आए हैं जो होने वाला है 65,000 रुपीज़ का इंटेल DDR5 में, जो कि अपना इंटेल 12400F प्रोसेसर, B760 बॉम्बर वाईफाई DDR5 वाला बोर्ड विद वाईफाई, 16 GB कॉर्सेर की रैम DDR5, 5200 मेगाहर्ट्ज़ की 1 TB की NVMe SSD होने वाली है, S70 ब्लेड Gen 4, 3060 ग्राफिक कार्ड, 12 GB वाला वेरिएंट, एनवीडिया की तरफ से 650 वॉट्स की 80+ ब्रॉन्ज, 5 years वारंटी, पावर सप्लाई, अपना कैबिनेट RGB 3 फैन, 2 फैन आगे बड़े वाले हैं और एक पीछे है, साइड में टेम्पर्ड ग्लास है। ये पीसी बिल्ड पूरा होने वाला है 65,000 रुपीज़ का। इसको लेने के लिए आना है एमके एंटरप्राइजेज, नेहरू प्लेस मार्केट 105 बजाज हाउस, या विजिट कर सकते हैं mkcomputerstore.com पर। थैंक यू।